कल लल्लन को था 420 बुखार और इस कहानी का नाम है राइड इन द टॉय कार। वाह, इसे देखकर तो मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में पानी और मेरे मुंह में तो बाढ़ आ गई। पेट्रोल की खुशबू। चिकन पेट्रोल ग्रेवी बनाई है क्या? मेरे प्रिंसिपल को 420 बुखार है। बेटा, ये पेट्रोल वाली ग्रेवी नहीं, रिमोट वाली कार है। मालकिन, लाओ रिमोट मुझे दो। अला, ये आंटी पहले हवाई जहाज में कंडक्टर थी क्या? चलो मुन्नी, रेस लगाते हैं, आ जाओ। अब दिखाता हूँ तुम्हें सीक्रेट ऑफ माय एनर्जी। चल झूठा। अरे धीरे, लगता है आजकल एनर्जी की गोलियां नकली आने लगी। हाँ। रुक जा लल्लन। अला, अब तो मुझे कैसे भी करके ये कार हासिल करनी ही होगी। वैसे मैं आपको बता दूं, लल्लन की नजर सिर्फ टॉय कार पर नहीं, चिकन पर भी है। अब तो मैं कार भी लूंगा और चिकन खा के डकार भी लूंगा। कोई देख तो नहीं रहा ना? अरे वाह मेरे लल्लन, ये कोबरा कमांडो की ट्रेनिंग कहाँ से ली तूने? चिकन के प्यार ने सब सिखा दिया। मैं आ रहा हूँ चिकन टंगड़ी, मैं आ रहा हूँ। अरे नहीं, शिकार तो अपने आप फंस गया। सही कहा। बकरे पर बैठकर कहा, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, लेकिन संभाल के लल्लू, ये मारता है बहुत जोर की केक। आज तू पहली बार हवा में मार खाएगा। कैसा लगा हवाई तोहफा? कमाल कर दिया। एक बात कहूँ, मेरा पीछा मत करना। अला, ये अचानक रात कैसे हो गई? और अब इस रात की सुबह कभी नहीं होगी। नैनो में सपना लेकर आया था चिकन खाने का, लेकिन पहले मार खा। अरे मेरी चोंच चोरी हो गई। किसी ने मेरी चोंच देखी क्या? अरे वाह, एक मुक्के से चोंच वापस आ गई। अब देखो मेरा जलवा। बचाओ! अरे कोई कैच पकड़। जागते रहो। बेटा जुम्मन, जरा ऊपर देख। पर चलो, मेरा रास्ता साफ है। हाँ। अरे नहीं, आज तो तू गया। अरे किधर गया? नरम वाली बाई सही कहती थी कि जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो मजदूर होता है। अला, शुक्र है इधर ट्रैफिक हवलदार नहीं है, नहीं तो मेरा चालान काट देता। हट जाओ। गाड़ी लेके भागा लल्लन सन सनासन सन। कभी लल्लन सबके आगे, कभी सब लल्लन के पीछे। टू मच फन। आइला मेरा चिकन। ये गाड़ी रोक। लेकिन कैसे? तुझे रोकना नहीं आता? आइला, ये तो उड़ने वाली कार है। इसकी लैंडिंग कैसे होती है? आधे इधर, आधे उधर और मैं इधर। लगता है आज चिकन मिल ही जाएगा। आज तो मस्त तंदूरी मुर्गा पार्टी करूंगा। या, अरे ये क्या है? आज तेरा तंदूरी डोगी बनाऊंगी मैं। ऐसा क्या? फिर मैं चलता हूँ। ऊपर पंखा चलता है, नीचे बेबी रोता है, चारों तरफ से घिर गया लल्लन। अब देखते हैं क्या होता है। आइला,
ये चोरी मुझे भारी ना पड़ जाए। पहला क्या करूं? आइडिया। बाउंड्री के बाहर कर दिया। कुकड़िया, आज तुझे भिगा भिगा के मारूंगा। ए, नल चालू कर। अब मारूंगा चौका। पहला, ये कार तो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। ए रुक! बचाओ! अच्छा, बाद में भी सोने दो। हट! अरे नहीं! आज तो मैं तुझे छील डालूंगी। मुन्नी को आ गया रोना। मुन्नी की अम्मा प्लीज कंट्रोल करो ना। ये मालकिन की आवाज तो एकदम कौवे जैसी है। पहला, मालकिन तो बहुत डेंजर है। इधर से कट लेने में ही भलाई है। पहला, ये अचानक से गाड़ी को क्या हो गया? ओ भाई लोग, खिड़की तोड़ने का सोचना भी नहीं तो मालकिन हमें तोड़ देगी। वक्त ने किया ये कैसा सितम। लल्लन को मिल गई गाड़ी और साथ में चिकन, और बब्बन की टीम को गम ही गम।